तो गाइस फाइनली आ चुका है पार्ट 2। तो आप बन रही है वीडियो के साथ, तो देख सकते हैं आप कितनी डैमेज है, किस तरीके से उठाई जा रही है टंकी। डेंट बहुत हार्ड है इसकी, बहुत मुश्किल से उठाई जाती है, बहुत डैमेज थी टंकी से। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इसकी डेंटिंग हो रही है, किस तरीके से इसकी फिनिशिंग हो रही है। तलपाई बोलते हैं, तो तलपाई हो रही है इसकी। तो फाइनली हो चुकी है कंप्लीट। रिजल्ट देख सकते हो आप, ड्राई डेंटिंग बोलते हैं इसको। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट करें।